अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको बताऊंगी कि जब मुझे हे फीवर हुआ था, जो मैंने होम रेमेडीज़ की थी जिससे बहुत जल्दी मुझे रिकवरी हुई और खांसी तो मेरी माशाल्लाह माशाल्लाह 4-5 दिन में ही ठीक हो गई ना। तो मैंने क्या किया कि मैंने कहीं हदीस में पढ़ा था कि रेजन्स जो हैं, ये वाले रेजन्स जो हैं, ग्रीन रेजन्स, ठीक है, ये हर घर में होंगे। ये आप 1.5 कप ले लीजिए और इन ग्रीन रेजन्स को आप जग में डाल दीजिए और पानी भी डाल दीजिए, ठीक है। सारी रात ये पड़ा रहे। लाल शरबत नजर आया ना, मैंने बनाया हुआ था। सारी रात ये पड़ा रहे और सुबह में इसको चम्मच से हिला के आप वो पानी पीते रहें, सारा दिन वो पानी पीते रहें, ठीक है। और जब वो खत्म हो जाए पानी, उसमें और डाल दीजिए। इसमें 2-3 दफा आप इसमें पानी डालेंगे तो उसकी सारी जो मिठास है वो असर उसमें आ जाएगा पानी में। बहुत अच्छा मुफीद नुस्खा है ये। अच्छा, इसके अलावा सारा दिन अगर आप हैं तो ये एक बॉल में आलमंड और रेजन्स रख लें, ये आप खाते रहें। ये भी बहुत अच्छा है खांसी के लिए। मुझे तो बहुत फर्क पड़ा अल्लाह के हुक्म से। इतनी जल्दी मेरी खांसी ठीक हुई। इतनी गंदी खांसी हो गई थी, मेरा सारा गला अंदर से छिल गया, मेरी पसलियां दर्द करने लग गई थी, इतनी बुरी खांसी शुरू हो गई थी। मेरे बच्चे और हस्बैंड कह गया, अरे कहीं कोरोना तो नहीं हो गया, बट कोरोना टेस्ट करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक था, सारा कुछ ठीक था। अच्छा, दूसरा जो मैंने यूज किया नुस्खा, वो मैं आपको बताती हूँ। होम रेमेडीज जो मैंने यूज की, वो मैंने ये वाली हनी ली, ठीक है। और इस हनी के अंदर मैंने 1 टीस्पून लौंग को मैंने हल्का सा भून के ग्राइंड कर लिया और इस हनी में मैंने 1 टीस्पून डाल दिया लौंग। इसी तरह मैंने 1 टीस्पून काली मिर्च को ग्राइंड करके 1 टीस्पून ये मैंने डाल दिया और इसी तरह 1 टीस्पून दालचीनी मैंने इसको भी ग्राइंड करके इसमें डाल दिया, ठीक है, हनी के अंदर। और जिंजर मैंने 1 टेबल स्पून लेके ग्राइंड करके उसको अच्छा सा ग्राइंड किया। 1 टेबल स्पून लिया और उसका जूस भी निकाल लिया मैंने, थोड़ा सा जूस भी निकाला और फिर उसको उसमें मैंने डाल दिया, इसके अंदर मिक्स कर दिया, ठीक है, क्योंकि वो पानी से थोड़ा छोड़ देते ना जिंजर, जब आप उसको ग्रेट करें तो वो इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया। और मैं सुबह दोपहर शाम 1-1 टीस्पून में ये खा लेती थी। तो यकीन करें अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने शिफा दी और इतनी जल्दी मेरा बुखार भी अच्छा हो गया, खांसी भी अच्छी हो गई। लोग कहते हैं 2-2 3-3 वीक हमें खांसी नहीं जाती। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 4-5 दिन में मेरी खांसी ठीक हो गई। ये मैंने दोनों नुस्खे यूज किए। डॉक्टर ने तो मुझे कहा एंटी एलर्जी खा लो, पानी पी लो, होम रेमेडीज कर लो। जाहिर बात है आजकल आपको पता ही यहाँ पर यूके में डॉक्टर हे फीवर के लिए कोई भी नहीं दवाई देते। सो बस ये था जो मैंने किया।